अभिनंदन पेढारी मित्र मंडली द्वारा प्रजासत्ताक दिन का औचित्य साधते कैप्टन दिलीप जी ठाकरे इनका गुण गौरव देखकर आश्चर्य कि दिलीप जी ठाकरे संपूर्णतः सरदार जी के पेश में है इस अवसर पर कांग्रेस सेवा दल के अध्यक्ष अभिनंदन पेढारी द्वारा कैप्टन दिलीप ठाकरे का गुण गौरव करते स्वरचित कविता शाल श्रीफल और मोमेंटो देकर स्वागत किया गया राष्ट्रीय पर्व के इस गुण समारोह में सर्वश्री पुरुषोत्तम मुंदड़ा दीपक हुंडीकर और सभी अभिनंदन पेंडारी मित्र मंडली हाजिर थी कैप्टन दिलीप ठाकरे को प्राप्त मेडल्स देखकर सभी अचंबे में गर्त हो गए और इस अवसर पर कैप्टन दिलीप ठाकरे ने वीरता के अनुभव सुनाए समाचार संकलन अशोक भाई जोशी अपना काम किए और इतने सारे मेडल हासिल करे और यहाँ पर उपस्थित जितने भी हमारे मान्यवर सभी को तो मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती पे अभिनंदन पेटारी बुलाए हैं और इतना अच्छा छा सम लिए आपसे हमें प्रेरणा लेना चाहिए कि ऐसे हमने भी प्रोग्राम लेना चाहिए और खासतौर पर जो कैप्टन साहब है वक्त निकाल के ना आए इसके मैं से शुक्रिया अदा करती करतो नमस्ते आजच्या या सव्वीस जानेवारीच्या राष्ट्रीय पर्वावर आज सकाळपासून सगळ्या लहान मुलांपासून तर ज्येष्ठांपर्यंत एक देशभक्तीचं वातावरण काल सायंकाळपासून आपल्या मनात निर्माण झालं आणि सर्वजण या ठिकाणी उपस्थित असलेले प्रत्येक जण कुठे ना कुठे सकाळी जिल्ह्याला आपल्या तिरंगीत ध्वजाला आणि आपल्या हुतात्म्यांना अभिवादन करून आपल्या देशाच्या झेंडावंदांना त्या कार्यक्रमात सहभागी येऊन आणि हा देश शेती साहेब कष्टकरी जाताना जगात महासत्ता आणि या देशाचं सार्वभौमत्व अखंड एकता बंधुभाव कायम टिकवण्यासाठी सर्वजण आज सकाळी आपल्या तिरंगी ध्वजाला प्रणाम करून प्रतिबद्ध झालेले आणि त्यातीलच एक भाग म्हणून आज आमचे अभिनंदन पिढणारी मित्र परिवाराच्या वतीने आपण या ठिकाणी या कार्यक्रमाच्या निमित्ताने माननीय श्री कॅप्टन दिलीपजी ठाकरे यांचं त्यांच्या संरक्षण समिती कार्याबद्दल या ठिकाणी आजच्या या राष्ट्रीय पर्वावर त्यांचं स्वागत करणे आणि त्यांनाही आपली मानवंदना देण्याकरता या ठिकाणी एकत्रित झालेला जा। आपल्याला सर्वांना माहीत आहे की भारत देश हा दीडशे वर्ष गुलामगिरीत होता आपण सगळं वर्गीय सत्तेच्या अंमलाखाली होतो आणि कुठेही आपल्याला स्वातंत्र्यासारखं वाटत नव्हतं सगळे आपण गुलामगिरीत दीडशे दिर वर्ष आणले आणि म्हणून गुलामगिरी जेव्हा आपल्याला जातक ठरू लागले तेव्हा अनेक देशवीरांनी राष्ट्रभक्तांनी आणि स्वातंत्र्यसेनांनी या देशाला स्वातंत्र्य मिळवून देण्याचा प्रण केला आणि दीडशे वर्ष हिंदांच्या गुलामगिरीनिमित्त लढत अनेक जण धारातीर्थी पडले अनेकांनी आपल्या घराची रागामोळी केली आणि स्वप्नातील भारत स्वतंत्र भारत आणि स्वतंत्रपणे जगण्याचं स्वप्न पंधरा ऑगस्ट एकोणीसशे सत्तेचाळीस रोजी साकार झालं अशा या स्वातंत्र्याकरता ज्यांनी आपलं बलिदान दिलं योगदान दिलं त्या सर्व वीर योद्ध्यांना आज सर्वप्रथम आपल्या सर्वांच्या वतीने नमन करतो

আলো <US> আস <morally terminar> <winger> <Nerd> नहीं आगे। नहीं आगे। नहीं आगे। तो बात है इसलिए कि आज सवेरे साढ़े सात बजे प्रोग्राम था रात तो के लिए अनंत जी बुढ़े हैं जो फिर आके थे उनके स्कूल का फ्रैक होस्टिंग मेरे हफ्ते हुआ तो कल के न्यूज़ में या आज के न्यूज़ में या कल पेपर में भी आ, ज, आ जाएगा तो रात को मैं तकरीबन तीन साढ़े तीन बजे भगत गीता का एक अध्याय पढ़ रहा था तो तो इस समय बुरे सर का फोन आया कि है आपने उधर पोषण ही है ठीक तो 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 है मैं गीता पढ़ता हूँ तो रामायण भी पढ़ता हूँ कुरान तो भी पढ़ा हूँ बाइबल भी पढ़ रहा हूँ और जो मेरी सर्विस है तकरीबन ऑल ओवर इंडिया और उन्नीस अदर कंट्री स्टार्टिंग श्रीलंका से है एटी सेवन से फिर उसके बाद में भूटान है नेपाल है फिर साउथ अफ्रीका मिला दोबारा इंडिया में आया फिर हमारे जिंदगी में एक सौभाग्यवती आ गई हमारे अभी मारा जी ने कहा था कि हम सब यहाँ पर दिवाली मना रहे थे और ये उनकी गोली खेल रहे थे सम्मान तो मुझे बहुत मिले हैं लेकिन इतने गुरुजन वर्गों से मुझे जी, जी लगना मेरे नाम के पीछे गुद्व शवा मेडल मिला है विशिष्ट सभा मेडल मिला है जोन रक्षा पदक मिला है मैं मिला है जो कि इंडिया में नहीं रहता है। सीधा इंग्लैंड में जो रानी बैठती है उसके रानी के टेबल के ऊपर जाता है केवल एक छोटे से तीन पेज में जो ग्रेजुएट पेपर होता है ना राष्ट्रपति का उस पेपर में सिर्फ आता है कि भारतीय सेना के इस अधिकारी को इस कर्मचारी को चाहे वो बड़े पद का हो छोटे पद का हो अगर उसको मैंसनिंग डिस्पैच दिया जा रहा है मैंसनिंग डिस्पैच का मतलब भी होता है कि जो गजट पेपर होता है जो इंग्रेज में भी छपता है उस पेपर के अंदर उस व्यक्ति का उस पर्टिकुलर आदमी का चाहे वो का हो एयरफोर्स का हो नेवी का हो या फिर हम सब में से कोई भी हो मैं आपके बेटे के समान हूँ मेरी इतनी उम्र नहीं है मेरे बाल बा, काले बाल देख रहे हैं ना छप्पन साल की उम्र हो गई आज से सोलह महीने पहले इसी हिंदू स्मशान भूमि के अंदर मैंने अपने पति धर्म पत्नी का अंतिम संस्कार किया था और आज से लगभग अड़तालीस साल पहले मैं इसी भाकरेवाड़ी के अंदर रहता था जब मेरे पिताजी वसंतराव कोलाटकर के पास ड्राइवर थे और जिस दिन वसंतराव कोटकर का देहांत हुआ था मैं अपने यहाँ पर रहता था वहाँ से उनकी